आज हम आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताते हैं जो मानव के जीवन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं। जैसे मान लीजिए इंसान ट्रेन में सफ़र कर रहा है या रात में अपने कमरे में सोता है या कहीं किसी रिश्तेदार या मेहमान के आ जाता है, उसको बड़ी शर्मिंदगी महसूस होती है कि यार मैं किसी के यहाँ नहीं रुकूंगा, किसी होटल में रुक जाऊंगा, या मैं अपने कमरे में सोता हूँ तो मेरी पत्नी ना सोए, मैं किसी बच्चे के साथ में ना सोऊं। ऐसी कौन सी ऐसी बीमारी है जिसकी वजह से उसको बड़ी शर्मिंदगी महसूस होती है? वो है खर्राटे। खर्राटे आना ये एक अपने में बहुत बड़ी बीमारी है, जिसकी वजह से आदमी को जो लंग्स होते हैं उसमें ऑक्सीजन का ना मिलना सबसे बड़ी दिक्कत है, जिसकी वजह से वो खर्राटे में बजाय नाक से के वो मुंह से सांस लेता है। उसमें क्या होता है कि जब उसकी बेबी सोती है तो वो सोचती है कि मुझे नींद नहीं आ रही, ये कब शांत होकर सोएं जिसकी वजह से मैं सो सकूं, और नहीं तो ये उधर उधर घूमती है, नहीं तो बाहर आके सो जाती है। पूछती है कि भाई क्या दिक्कत हो गई? कहते आप इतने खर्राटे लेते जिसकी वजह से मुझे नींद नहीं आई तो मैं बाहर आके सो गई। ये स्थिति आदमी में भी लागू है और यही स्थिति उसकी पत्नी में भी लागू है। आज की दौर में जो हमारा खान पान है वो बहुत ही गड़बड़ है। खान पान में जंक फूड लेना, लेट रात में सोना, आजकल का जो जीवन है, शादी ब्याह में जाना, पार्टियों में जाना, नाना प्रकार के जंक फूड का खाना, अल्कोहल, बियर, इस तरीके से लेट नाइट पार्टियों से आना 2-2 3 बजे, और इन सब चीज़ों का जो कारण होता है वो खर्राटे हैं। इन खर्राटों से निदान पाने के लिए मेरे पास एक ऐसा अचूक उपाय है। ये मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ, ये मेरा वादा है कि आप आज से करें, 2 दिन के अंदर आपको 50, 60, 70% का फायदा मिलेगा। यदि यही आप 41 दिन लगातार कर लें तो ये वादा करता हूँ कि निश्चित इससे आपको निदान मिल जाएगा। उपाय नोट करें। एक स्टील की कैन 2 लीटर की, मैं ढक्कन के, उसके अंदर लें, उसके अंदर 2 लीटर पानी भर दें। पिसा हुआ नमक जो आपके घर में उपलब्ध है 1 चम्मच उसमें डालें पानी के अंदर, उसको चला दें। चलाने के बाद उस कैन का जो ढक्कन है उसको बंद कर दें। जहां आप सोते हैं उसके सिरयाने या पलंग के नीचे, जहां पे आपका सिर हो उसके अगल बगल में आपको इससे रखना है। रात में सोइए। 2 दिन के अंदर आपको 50, 60, 70% आपको रिलीफ मिलना चालू। वही पानी सुबह या सड़क आपके अगल बगल में हो तो सड़क के बाहर फेंक दीजिए। यदि सड़क नहीं है, किसी फ्लैट में रहते हैं तो नाली में डाल दीजिए। कोशिश करिए कि इस पानी को ऐसी जगह डालें जहां लोगों का पैर नहीं पड़ना चाहिए। सड़क का मतलब सड़क के उस पार जहाँ पैर न पड़े। और इसके करने से 100% आपको फ़ायदा मिले। यदि ये आपको अच्छा लगे तो निश्चित और लोगों को भी बताइए, जिससे और लोगों का भी फ़ायदा हो सके।